मैं आज चांदमारी मैदान पे हूँ। यहाँ पर राइफल शूटिंग प्रतियोगिता हरदोई राइफल क्लब की ओर से आयोजित हो रही है। क्लिप विजन का यहाँ पर इस समय शूट हो रहे हैं और सभी प्रतिस्पर्धी जो हैं वो लगातार शूट कर रहे हैं। हमारे संग संडीला से जो आए हुए हैं मोहम्मद आसिम जी आए हैं। इन्होंने भी क्लिप विजन में भाग लिया और बता दूं कि 5 शॉट इनको मिले थे और सटीक निशाने पर 5 शॉट इन्होंने लगाए। इनकी जो ये बंदूक आप देख रहे हैं, ये बंदूक कौन सी है? बेरेटा बंदूक है। इसकी कीमत है करीब 8 लाख बताई जा रही है। और हम इनसे पूछेंगे कहाँ ये अभी तक ये भाग ले चुके हैं। जी सर। मैं हरदोई तो अपना डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ तो खेलता हूँ। इसके अलावा नाइबर डिस्ट्रिक्ट है, लखीमपुर है, सीतापुर है, गाजियाबाद भी खेल चुका हूँ। वही रीजनल जितना है यहीं पे खेलते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ डिस्ट्रिक्ट में संसाधनों का इतना अभाव है कि हम लोग को कोई मौका नहीं मिलता, रेंज है नहीं। वरना हम लोग अगर कोशिश करी जाए तो यहाँ से हमारे जिले से बहुत अच्छे शूटर हैं। ये बंदूक की क्या खास बात है? ये बंदूक ओवर अंडर है, स्पेशली स्पोर्ट गन है, शूटिंग के लिए है, क्ले शूटिंग के लिए है। और इसकी स्पेशलिटी ये है कि सिंगल ट्रिगर होती है। ये आप सिंगल ट्रिगर से ही दोनों शॉट कर सकते हैं। अच्छा, इसमें सिंगल ट्रिगर है, दोनों शॉट इसमें सिंगल ट्रिगर से होते हैं। नॉर्मली वैसे और कहाँ की है? इटली। ये इटली की है, इटली की है। और ये एक ही आपने देखा होगा जो डबल बैरल की बंदूक होती है उसमें 2 ये वो होते हैं, लेकिन इसमें एक ही है और एक से ही 2 एक करने के बाद दूसरी शॉट इसमें ले सकते हैं। ये देखिए आप इस तरह की। इसके अलावा यहाँ पर एक ये और आपका नाम? विशाल सिंह। आप हरदोई से हैं? आप हरदोई से हैं, आप भी इसमें यहाँ पर हिस्सा ले रहे हैं। ये आपके पास कौन सी गन है? ये 10 मीटर का 10 मीटर एयर पिस्टल में इवेंट करा जाता है। 4.15 mm का जो इसमें है छर्रा लगता है, पेलेट्स लगता है। क्या ये 10 मीटर इवेंट में ये खेला जाता है। 10 मीटर एयर पिस्टल। कौन सी कहलाती है ये स्टेयर की 10 मीटर एयर पिस्टल ही बोलते हैं। ये कहाँ की है? ये जर्मनी से है। ये जर्मनी से आई है। अच्छा, क्या कीमत इसकी होगी? इसकी सर 1,60,000 के साथ 1,60,000 की। तो ये शौक है, शौक ये महंगा बहुत है, क्योंकि यहाँ पर जो भी है एंट्री फीस के अलावा जो कारतूस है वो भी खरीदे जा रहे हैं। और इस तरह की लोग जो शौकीन लोग हैं, जो प्रोफेशनल लोग हैं, वो इस तरह की अपने पिस्टल या राइफल या बंदूक भी लेके आए, खरीदी उनकी हुई है। इसके अलावा यहाँ पर आपको बता दूं कि ये देखिए एक ये आ रही है, आपका शुभ नाम? नौशाद आलम जी हैं। इनके पास भी एक ये ऑटोमेटिक, ये आपको बता दूं कि बिल्कुल जैसा कि हम लोग टीवी पर देखते हैं निशानेबाजी प्रतियोगिता में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होती है, उसी तरह की बिल्कुल ये इनकी राइफल है। ये कौन सी? 0.177 जो है डीप साइड राइफल 10 मीटर। अच्छा, ये कहाँ की है? मेड इन जर्मनी है ये। और लगभग कितने की आती है? ये 2,26,000। 2,26,000 की। अच्छा, ये कहाँ आप खेल चुके हैं? सेम इंटरनेशनल तक प्रतिभा कर चुके हैं, देहरादून, जयपुर वगैरह। अच्छा, तो ये आपने बताया कि नेशनल स्तर पर भी खेल चुके हैं, दिल्ली है, जयपुर है, और कई जगह ये भाग ले चुके हैं, इनाम जीत चुके हैं। तो कुल मिला के यहाँ पर विभिन्न लोग आए हुए हैं जो अपनी बंदूकें लाए हुए हैं। बहुत ही अच्छी अच्छी इनके पास गन्स हैं और लगातार शूटिंग प्रतियोगिता यहाँ चालू है। इसके अलावा हमारे साथ चचा हैं और आपका सुना है सैयद अली। आपने अभी भाग लिया? हाँ, भाग लिया। किस उसमें? डिवीजन में। अच्छा, ये आपकी बंदूक है? अच्छा, ये कितनी पुरानी बंदूक है? ये मेरे फादर की लगभग 40 साल पुरानी। किस कंपनी की है? चीको जर्मन की है। जी, तो अभी भाग ले चुके हैं। अभी इनका सेकंड राउंड भी होना है, उसमें भी वो करें। कुल मिला के यहाँ माहौल बहुत अच्छा है और लगातार यहाँ पर प्रतियोगिताएं चल रही हैं, विभिन्न स्पर्धा। अभी बैलून की प्रतियोगिता होगी तो वो भी आपको दिखाएंगे, बहुत ही अच्छी उसमें आपको लगेगा। और इसके अलावा यहाँ पर आपकी बंदूक का रिवॉल्वर लेके आए हैं। आपका नाम? प्रदुमानंद मिश्रा। ये हरदोई से ही है। और ये रिवॉल्वर में ये देखिए इनका कौन सा ब्लेड है? ये इंडियन ऑर्डिनेंस का आजकल चल रहा जाता है, तो वो आए हैं। इनका भी में जो इंग्लिश वेबले आता था उसकी कॉपी है। कुल मिला के अभी यहाँ पर इनका भी जो आइटम जो ये 32 बोर राउंड इसको बोलते हैं। 32 बोर राउंड में अभी ये भाग लेंगे। तो कुल मिला के आप लोग आइए और यहाँ पर 2010 में जो प्रतियोगिता हुई थी फर्स्ट प्राइज 0.22 में मुझे मिला था। अच्छा, हाँ, 2010 में जो प्रतियोगिता भी हुई थी 0.22 में इनको फर्स्ट प्राइज भी मिला था। तो कुल मिला के यहाँ पर एक से एक खिलाड़ी, एक से एक अंदर आए हुए हैं। आप लोग आइए और यहाँ का पूरा आनंद लीजिए। नईम अली गफ्फार जी भी हैं। आप
कौन सा ये इंडियन वेपन है ये इंडियन ऑर्डिनेंस आप किस उसमें इवेंट्स में भाग लेंगे आप? हम 32 बोर के रिवॉल्वर में participate करेंगे। इसके अलावा ये आनंद अवस्थी जी है, पत्रकार हैं ये भी, और ये आपके पास कौन सा इस समय है? 12 बोर फ्लैग विजन कर चुका हूँ। 12 बोर क्ले विजन कर चुके हैं ये हमारा 32 बोर पिस्टल 32 बोर पिस्टल जो का इवेंट्स इनका अभी एक बाकी है। तो देखिए कितनी खूबसूरत ये पिस्टल लग रही है, बहुत ही अच्छी